दोस्तों, क्या आपके मोबाइल के स्पीकर से आवाज नहीं आ रहा है? बहुत ही स्लो आवाज आ रहा है, सुनाई तक नहीं दे रहा है, या फिर आपके फोन के स्पीकर खराब हो गया है? तो कैसे आप अपने फोन के स्पीकर को ठीक कर सकते हैं, एकदम नया जैसा बना सकते हैं? इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूँ। हमारे फोन के अंदर दोस्तों कई ऐसे हिडन सेटिंग होते हैं जिससे आप अपने फोन के स्पीकर को एकदम नया जैसा बना सकते हैं। जिसके बाद क्या होगा, आपके फोन के स्पीकर से काफी तेज आवाज आने लग जाएगा। जब भी आप कोई गाना सुनेंगे या फिर कोई मूवी देखेंगे तो आपके फोन के स्पीकर से काफी तेज साउंड आएगा। ठीक है, कोई भी इशू रहेगा तो ऑटोमेटिकली ठीक हो जाएगा अगर आप ये सभी सेटिंग कर लेंगे जो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो अगर आप भी अपने मोबाइल के स्पीकर से परेशान हो तो एक बार ये वीडियो पूरा देख लो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर कर देना। तो आइए दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे आप अपने फोन के स्पीकर को एकदम नया जैसा बना सकते हैं। आजकल दोस्तों बहुत से लोगों के मोबाइल में ये दिक्कत आ रहा है कि जो फोन का स्पीकर है ये बहुत ही स्लो आवाज देने लग जा रहा है। एकदम आवाज ही कई कई फोन के अंदर से नहीं आ रहा है ना? तो इसे कैसे आप ठीक कर सकते हैं, कैसे आप इसे नया जैसा बना सकते हैं ताकि आपके फोन के स्पीकर से एकदम क्लियर एचडी में साउंड आने शुरू हो जाए, वो भी एकदम तेज। ठीक है, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो अपने मोबाइल के अंदर कोई भी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ठीक है, कोई भी ब्राउजर आप ओपन कर सकते हैं, क्रोम ब्राउजर या फिर कोई भी ब्राउजर। ओपन करने के बाद अब हमें सबसे पहले अपने फोन के स्पीकर को क्लीन करना है। तो क्लीन करने के लिए दोस्तों यहाँ पर एक ट्रिक बताऊंगा, उसे आपको अप्लाई करना है। जिसके बाद जो दूसरा ट्रिक रहेगा उससे दोस्तों आप अपने फोन के स्पीकर की जो आवाज है उसे काफी ज्यादा बूस्ट कर सकते हैं, काफी ज्यादा बढ़ा सकते हैं। तो उसे जरूर देख कर जाना। ठीक है, तो सबसे पहले ब्राउजर ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको टाइप करना होगा फिक्स्ड माई स्पीकर। ये लिखकर आप सर्च करेंगे तो आपके सामने ये पहला लिंक आ जाएगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। अब इस तरह से आपके सामने पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको अपने मोबाइल का जो वॉल्यूम है इसे पूरा यहाँ पर फुल कर देना है। ठीक है, फुल करने के बाद अब आपको यहाँ पर नीचे आना है। ये जो बटन दिया हुआ है इसी बटन पर एक बार आपको टैप करना है। टैप करने के बाद दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, आपके फोन से जो है एक अलग ही साउंड आएगा। उस साउंड को दोस्तों आपको आने देना है जो आपके फोन के स्पीकर को पूरी तरह से क्लीन कर देगा। अगर आपके फोन के स्पीकर में पानी, कचरा, डस्ट, पार्टिकल ये सब गया रहेगा तो पूरी तरह से दोस्तों आपके फोन का जो स्पीकर है वो साफ हो जाएगा। जिसके बाद दोस्तों क्या होगा, आपके फोन के स्पीकर से जो साउंड है जो नहीं आ रहा था वो आने शुरू हो जाएंगे। ठीक है, लेकिन ये तो मैंने आपको पहला ट्रिक बताया जिससे हम क्या है अपनी फोन की स्पीकर को क्लीन करेंगे। लेकिन क्लीन करने के बाद मान लीजिए क्लीन तो हो गया लेकिन फिर भी जो साउंड है वो बहुत ही स्लो आ रहा है, आवाज बहुत ही स्लो आ रहा है। तो उसे आप कैसे तेज करेंगे, उसे कैसे आप बढ़ाएंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। ठीक है, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज यार लाइक कर दो, क्योंकि आपका एक एक लाइक हमें वीडियो बनाने के लिए बहुत ही ज्यादा मोटिवेट करता है। तो प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक करके अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक ग्रुप में वीडियो को शेयर कर दो ताकि जिसको नहीं पता है वो भी इस वीडियो को देखकर इसके बारे में सीख पाए। जिनके फोन के स्पीकर में प्रॉब्लम है वो भी इस वीडियो को देखकर अपना जो प्रॉब्लम है उसे सॉल्व कर पाए। ठीक है, तो वीडियो को शेयर करना मत भूलना। अब दोस्तों अपने फोन का जो स्पीकर है उसमें जो साउंड है उसे इंक्रीज करने के लिए, बढ़ाने के लिए आप क्या करेंगे, अपने फोन के अंदर गूगल प्ले स्टोर को ओपन कर लेंगे। ठीक है, प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपको टाइप कर लेना है बूस्ट स्पीकर। ये लिख के आप सर्च करेंगे तो ये वाला ऐप दोस्तों आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आप देख लीजिए ध्यान से, वॉल्यूम बूस्टर। ठीक है, और ये काफी ज्यादा लोगों ने मतलब डाउनलोड किया, लगभग 50 मिलियन प्लस लोगों ने। ठीक है,
तो ये एक प्रकार से ट्रस्टेड ऐप है, तो इसे आपको प्ले स्टोर से अपने मोबाइल के अंदर डाउनलोड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हमने डाउनलोड कर लिया है। डाउनलोड करने के बाद आप इसे यहाँ से ओपन कर देंगे। ओपन करेंगे, इसका क्या होता है ना, ये पूरा डिस्प्ले पे ओपन नहीं होता, ठीक है। ये एक मतलब कि छोटा सा एरिया में ही ओपन होगा। मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ कहाँ गया वो ऐप। यहाँ पर देख लीजिए, ठीक है। तो इसे सबसे पहले हम यहाँ पर ला देते हैं। देख लीजिए, इसे ओपन करोगे तो यहाँ पर एक छोटे से एरिया में ही ये ओपन होता है। अब यहाँ पर सबसे पहले सेटिंग के ऊपर क्लिक करेंगे। सेटिंग के अंदर आप चले जाएंगे। यहाँ पर मैक्सिमम बूस्ट दिया है, इस पे क्लिक करेंगे। ये दोस्तों 60% पर आपको सेट करना है। इसे आपको 100% कभी भी नहीं करना है, वरना आपके फोन का जो स्पीकर है वो डैमेज हो सकता है, ठीक है। तो इसे आपको 60% पर सेट करके रखना है, जिसके बाद आप यहाँ से बैक कर देंगे। अब यहाँ पर सबसे ऊपर आप देखेंगे तो ये आपका वॉल्यूम है। जितना मतलब आपके फोन में वॉल्यूम रहेगा ये उसी हिसाब से रहेगा। जैसा कि आप देख लीजिए, कम ज़्यादा कर रहे हैं तो ये अपने हिसाब से कम ज़्यादा हो रहा है, यानी कि ये ऊपर वाला वॉल्यूम हो गया। लेकिन नीचे वाला दोस्तों यहाँ पर ये है बूस्ट। बूस्ट को आप सबसे पहले क्या करेंगे, 20% तक बढ़ाएंगे, ठीक है। 20% करने के बाद दोस्तों 20% करने के बाद दोस्तों आप अपने फोन में कोई भी एक गाना प्ले कर लो और गाना सुनो। अगर आपको लगता है कि 20% पे हमारे फोन के स्पीकर से बिल्कुल सही आवाज आ रहा है, काफी तेज आवाज आ रहा है, तो इससे आगे आपको बढ़ाने की जरूरत नहीं है। अगर दोस्तों मान लीजिए कि 20% पे आपके फोन के स्पीकर से आवाज नहीं आ रहा है, तो आप इसे थोड़ा सा बढ़ा देंगे। जैसे कि आप इसे 40% कर देंगे, ठीक है। 40% पे तो वैसे मतलब कि जितने भी फोन है उसमें कोई भी स्पीकर के अंदर इशू रहेगा तो ठीक हो जाएगा और काफी तेज आवाज आएगा। 40% पे ऐसा होगा ही नहीं कि आपके फोन के स्पीकर से आवाज ना आए। तो आप यहाँ पर 40% तक बढ़ाएंगे तो काफी तेज, काफी अच्छा आवाज आपके फोन के स्पीकर से आने वाला है, समझ गए। या फिर अगर इस पे भी नहीं आता है, कम आ रहा है, तो थोड़ा सा आप और बढ़ा सकते हैं। तो इसी प्रकार से दोस्तों आप अपने फोन के स्पीकर को पूरी तरह से क्लीन भी कर सकते हैं और इसकी जो साउंड है उसे बढ़ा भी सकते हैं, नया जैसा अपने फोन के स्पीकर को बना सकते हैं। तो अगर आपको दोस्तों ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद दोस्तों, मेरे इस चैनल पर वीडियो को देखने के लिए। मैं बच्चूराम, मेरे इस यूट्यूब टेक बॉय चैनल पर वीडियो को देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से अनेकों धन्यवाद।